रात का समय 11:04 हो रहे हैं। आप सबको सुनाई दे रही है इसी की आवाज़? जैसे ट्रेन का हॉर्न होता है वैसी आवाज़। और हम कमरे में खड़े, एसी लेफ़्ट साइड वाले कमरे में कहीं पीछे कोने में रखा हुआ है बाहर। चलो देख के आते हैं। यहाँ पे भी हूँ सुनाई दे रही है, जैसे ट्रेन का हॉर्न चल रहा हो।